बेटा अभी क्या क्या देखे हम लोग? क्या क्या देखे? हम लोग देखे थे एक तो है टाइगर, लायन और टेनुआ, कैट। अभी हम लोग देखेंगे एलिफेंट, देखे, फिर डंकी, क्रोकोडाइल, ये सारे चीज। अब हम लोग खा लिए, पेट वो भर गया, पानी भर लिए, फिर आप चले आगे। अब थके तो नहीं है ना? नहीं, मावी भी नहीं थकी है। अब तो खाना पीना नाश्ता हो गया है। अभी चलेंगे, अभी कम से कम 1 घंटा का सफ़र और है। अभी हम लोग कहाँ है बेटा?